नमस्कार दर्शक बंधु मु प्रशांत आपण पुणी स्वागत करुच्ची ओडिशार नंबर 1 फार्मिंग चैनल ई फार्मिंग ओडिशा को। दर्शक बंधु आम आज आसी पहुंचीचु मयूरभंज जिलार बहलदा ब्लॉक रे। एई बहलदा ब्लॉक रे आम जड़े चाषी भाई सहित देखा कलु जी कि गाई पालन कर गाई पालन वीडियो आगु देखि सारी सी छेली पालन कर आज तांकर छेली फार्म कवर करने चाहूँ। तो ये छेली फार्म सी 50 रु अधिका छेली रखिंट। तो आम जानवु जे से छेली पालन में कौन कौन सब सतर्कता अवलंबन कर आम मयूरभंज रे जो छेली रुहती जो माने प्रायतः लोक ब्लैक बेंगल छेली रखती चाषी भाई ब्लैक बेंगल छेली रखिंट। तेबे यही ब्लैक बेंगल छेली बाबद संपूर्ण विवरण जानापी आप भिडियोटी को प्रथम शेष पर्यटन देखु था। तेबे दर्शक बंधु आ डेरी नक सीधा चल जा टॉपिक उपर को। तेबे दर्शक बंधु जो छेली फार्म जे ओनर तांको सहित आमे देखा कलु। नमस्कार। नमस्कार। आपण ई छेली फार्म आमे आपन देखुचु ये छेली फार्म आपण केते दिन आरंभ कलेनी? छेली फार्म हाराहारी 10 वर्ष होला आरंभ करछि। आपण तो गाई फार्म वीडियो हमरो चैनल रे आगुर मध्ये अछि। आपण पाखापाखि गाई बाछुरी मिसिकी आपणकर 30-35 प्लस अछंती। तो छेली पालन कथा आपण काहे कि भाबिले? तो आमु छेली पालन कथा इतपई हम बेसी आग्रह प्रकाश करली जे छेली मार्केटिंग टा हमरो डेली क्षीर जमती हम डेली मार्केटिंग पड़ी सेमती छेली रे सेमती मांस पई त डेली मार्केटिंग दरकार नै। छेली बड़ होला पर ताके हम भी एकाथरे बिक्री कर दे पारू। तापर वर्ष करे हमर हाराहारी छेली रु 50 रु लाख टंका 50,000 लाख टंका हमर आसी जाउची छेली बाबत को। एणु करी छेली रे खर्च मु देखली छेली रे हमर जेहेतु हमरो घास अच्छी ता सहित गाईर जो आम दाना फाना आस दाना भी टी छेली को दे दिए जहाँफल छेली गुड़ा अल्प परिश्रम आमर छेली रे लाभ परिमाणटा टी अधिक। एणुक छेली रखापी आग्रह प्रकाश मु कली। अच्छा छेली रे आपण को भेराइटी छेली रखुछंती? छेली मु हाराहारी आमर ये जो देसी छेली जो रखी देसी छेली मु रखुची आउ हाइब्रिड छेली गुड़ा रखुनी। देसी छेली रे ही मो लाभटा बेसी गुड़ा रोग बाधी टी कम। आमे देखुचु एठी पाखापाखि 10-12टा छेली अछंती। बाकी जो छेली आपनकर से माने कोडी अछंती? नहीं आमर मो पाखे बर्तमान ये 10-12टी अच्छी किंतु बाकी जो छेली 40टा 50टा खंडे जो छेली अच्छी से बर्तमान चोरवाई नहीं जाती। 2 जन लेबर अच्छे से सकाल नहीं जाती और 3-4टा बेलू चोरईकी नहीं आसती। छेली बाबद भैक्सीन आप केमती दियंती माने भैक्सीन दबा समय हेले नहीं कि जीवाई पड़े ना आपन किसी कैंप फैंप हुए ना डाक्तर आसिक दियंती? छेली को मु वर्ष हाराहारी 3 थर खंडे भैक्सीन कर दिए। ता सहित कुर्मी औषध भी प्राय 3 मास 2 मास एमती दिया हुए। आउ डाक्तर मझे मझे आसती कैंप फैंप हुए कैंप्रे कुर्मी औषध दिया हुए। आउ एथि छेली गुड़ाक ग्रोथ भल हुए जहाँफल वर्ष गोटे गोटे खासी गुड़ा हाराहारी 5 रु 8,000 10,000 भितर माने बिक्री होते गोटे वर्ष हो जाए। हाँ तो तार बॉडी वेट केते आस जाय थाए? गोटे वर्ष हाराहारी बॉडी वेट 15 केजी पर्यंत आसी जाए। माने मांसर ओजनटा 15 केजी हो ना? मांसर ओजन 15 केजी माने खासी ओजन 20 केजी ऊपर हुए। जेमती फार्म कथा कहले छेली फार्म रे फडर दबा पाई पड़े माने बाहरु आनिकी दबा पाई पड़े। आपण ए छेली मान को किछि खाद्य किणिकरी दउचंती ना जाईकरी जंगल रे जो छाड़ी की चरउचंती? ना मु हमरो जंगल रे चराई ता सहित मो गाई को जो दाना आसी से दाना मु चकड़ आउ गाई दाना भी गाई रू जो टिके बंची जाए से गुड़ा टिके टिके दिया हुए। ताकि तो मुझे जो हाइब्रिड नेपियर घास जो लगा है घास छेली मान को दिया हुए सफिशिएंट घास खाती माने आम छेली। अच्छा हाइब्रिड नेपियर घासटा टिके आखु भलिया माने लंबा तार केंडा बाहर थाए तो ताकू आपण छेली मान को जो दउचन छेली माने ताकू से जो दंडाटा ताकू खाई पारंती ना आपण चाप कटरे काटी दि? नहीं नहीं छेली मान को मु एमती तार जो दंडटा खाती नहीं के चप कटरे काटिकी दिए एवं एमती भी गोटा देले भी से माने दंडटा खाती नहीं किंतु पत्र गुड़ा पूरा खाई दियंती और बहुत सफिशिएंट खाती पेट फुल खाई दियंती से माने। छेली फार्म बाबद आपण कि सरकारी सहायता पाइचंती कि ना? छेली फार्म बाबद मु सरकारी सहायता सेमती पाई नहीं किंतु मो निज ये रे मो निज इन्वेस्ट नहीं करिछि निज टंका नहीं छेली फार्म आरंभ करिछि। तो एथिरे रोग व्याधि किछि अछि कि अधिका? छेली रे रोग व्याधि सेमती विशेष हुए नहीं जेहेतु मु वैक्सीन करुछि प्राय 3 मास रे थोड़े वैक्सीन करुछि। पीपीआर वैक्सीन करुछि एंट्रोटॉक्समिया वैक्सीन करुछि अन्य वैक्सीन भी करुछि आ एफएमडी वैक्सीन भी करुछि जहाँफल रोग व्याधि प्राय कम होउछि। आउ कुर्मी औषध मझे मझे प्राय दउछि। वर्ष को सब खर्च जाई जेहेतु लेबर दीटा रखिचंती कहउचंती से बाबद रे करी कि आपन सब खर्च जाई करी वर्ष को केते टंका प्रॉफिट होउछि? वर्ष को हाराहारी
प्राय छेड़ी बाबद को लक्षे खंडे टंका मोर आसी जाउची लेबर फेबर जाबतीय खर्च बादी छाड़ी देकी लक्षे खंडा वर्ष को छेड़ी रो लाभ हो जाउची। जेहेतु आपण लेबर रखिछन तेणु आपनको मुंडरे किछि टेंशन नाही केवल मैनेजमेंट माने को टाइम रे को जिंस दिया जिवो सेही जिंसर मैनेजमेंट। हाँ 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 लेबर माने लेबर मान को लेबर रखी सहित निजे भी सफिसीयंट मु खटे परिश्रम करे इनकेस लेबर माने जदि बाई चान्स छुट्टी फुटी रही गले भी मु सब काम मु निजे जेहेतु घास अच्छी दिने दिने न छाड़ी भी मु घास देकी 2-4 दिन 15 दिन पर्यंत मु रखी पारे मु एणुक लेबर तो प्राय था बाई चान्स मो पर्वपर्वाणी छुट्टी पड़गला भी मु निजे भी परिश्रम करी मु যত্ন সেবা করি পারে। তেবে ঠিক আছে আপন ব্ল্যাক বেঙ্গল ছেড়ি রখিকি ময়ূরভঞ্জর যে ব্ল্যাক বেঙ্গল ছেড়ি দেশি ছেড়ি রখিকি আপন ভালো রোজগার মধ্যে করি পারছন্তি এবং আম চাষী ভাই মানকু বহুত টিকে ইনফরমেশন আপন দেলে যদি জনে চাষী ভাই চাহিবে আপনক সহিত যোগাযোগ করিয়া পাই তো আপনক মোবাইল নম্বর দর্শক মানকু দেই পারিবি কি আপন? আজ্ঞা হ্যাঁ মো মোবাইল নম্বর দেই পারিবি মো মোবাইল নম্বর হেলা 9438002318। तेज दर्शक बंधु ये नंबर को आम डेस्क्रिप्शन दे दीचु आप डेस्क्रिप्शन चेक करके चाषी भाई सहित आलोचना करेंगे। तेज आप सहित कथा बहुत भल लगे आपको बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार। नमस्कार दर्शक बंधु आशा करूँ आज भिडियोटी आपको किसी नुआ जिन जानापी मिली जदि आम भिडियोटी आपको भल लगी भिडियोटी को लाइक करूँ और सांग सहित सेयार करूँ। आपंकर किसी प्रश्न थाए आमको कमेंट बॉक्स में लिखूँ ना फेसबुक पेज को मेसेज करूँ। फेसबुक पेज लिंक मुझे डेस्क्रिप्शन दे दीजिए। तेज दर्शक बंधु आज तो समय हो गलानी पुणी देखा आउ एक सुंदर वीडियो सहित से जाए रोचे। नमस्कार जय जगन्नाथ।